हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने इन्फिनिक्स नॉट 40 प्रो एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल से कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहला काम ये करना है, फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। अगला काम ये करना है, फ़ोन में आपका फाइल का ऐप है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सिस्टम ऐप लिखा हुआ है ना, इसे टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको ये एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल का जो छोटा सा माइक होता है ना, माइक को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या, माइक में थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण मोबाइल से कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है। तो ध्यान रखना, माइक को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। नीचे आपको है ना सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज पे नीचे ऑनलाइन अपडेट का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ये ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इस ऑप्शन को टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे दोबारा टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को है ना रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और जीमेल आईडी का पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए तरीके आपको यूज़ करना है, इससे आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना।